कहानी भूला हुआ मंदिर अनंतनाग की कथा। बहुत समय पहले जब मनुष्य के नगर नहीं बने थे, न युद्ध के शंख बजते थे, तब एक देवता की पूजा होती थी। अनंतनाग, शेषनाग का ही एक रूप। माना जाता था कि उनके फणों पर सारा ब्रह्मांड टिका है और उनके श्वास से ही वायु प्रवाहित होती है। युगों बीतते गए, नए देवताओं की आराधना बढ़ी। धन के देवता, युद्ध के देवता, शक्ति के देवता। धीरे धीरे अनंतनाग की पूजा भुला दी गई। मंदिर खंडहर हो गए और उनका नाम केवल पुरानी कथाओं में रह गया। खोज एक छोटे से गांव में करण नाम का युवक रहता था। वह अनाथ था, परंतु ज्ञान और लोक कथाओं में गहरी रुचि रखता था। गांव के बुजुर्ग अक्सर पत्थर की सीढ़ियां दिखीं, जिन पर सर्प की आकृतियां बनी थी। चारों ओर ठंडी हवा बह रही थी। शायद यही वह स्थान है, करण बुदबुदाया। मंदिर सीढ़ियां उसे एक विशाल गुफा जैसे मंदिर में ले गई। टूटे स्तंभ, ध्वस्त छतें और बीच में एक विशाल सर्प मूर्ति। उसके फन आकाश को छूते लग रहे थे। करण ने लालटेन जलाकर मूर्ति पर प्रकाश डाला। अचानक मूर्ति की आंखें चमक उठीं। एक गहरी आवाज गूंजी, मनुष्य, तूने मेरी निद्रा क्यों भंग की? करण कांपते हुए बोला, मैं बस जानना चाहता था कि आप वास्तव में हैं या केवल कथा। सर्पदेव की आंखें तारों जैसी चमक रही थी। मैं उतना ही वास्तविक हूं जितनी गंगा की धारा, जितना वायु का स्पंदन, किंतु मनुष्यों ने मुझे भुला दिया। चयन अनंतनाग ने कहा, दुनिया संतुलन खो रही है। लोभ और युद्ध ने धर्म की जड़ें हिला दी हैं। यदि मैं उठूं तो किसी मनुष्य को मेरा दूत बनना होगा। क्या तू वह भार उठा सकेगा? करण के हृदय में द्वंद्व हुआ। वह तो एक साधारण युवक था, किंतु उसने देखा कि उसका गांव भूख और कलह से पीड़ित है। उसने सिर झुका दिया, स्वामी, यदि मेरी आवाज से आपका स्मरण लौट सके तो स्वीकार करता हूं। अंत क्षण भर में मंदिर प्रकाश से भर उठा। सर्पदेव के फणों से दिव्य आभा निकलने लगी। उन्होंने कहा, अब तू ही मेरा वचन होगा। तेरे माध्यम से संसार फिर से संतुलन पहुंचानेगा। उस दिन से करण गांव लौटा और लोगों को अनंतनाग की कथा सुनाने लगा। धीरे धीरे भूले हुए देवता का स्मरण फिर जगने लगा। गांव वाले कहते, जब जब धर्म डगमगाता है, पुराने देवता फिर से जाग उठते हैं। और करण मुस्कुराकर कहता, भूल जाना मनुष्य का स्वभाव है, परंतु अनंत सत्य कभी नहीं मिटता। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।